आप कितने जिम्मेदार पर्सन हो? मैं अरे मैं तो बहुत जिम्मेदार पर्सन हूँ। मेरे बच्चों के क्या पढ़ाई में नंबर कम आते हैं तो मैं जिम्मेदार। मेरे बच्चे दिन भर मोबाइल देखते रहते हैं तो मैं जिम्मेदार। मेरे बच्चों में कोई भी संस्कार नहीं है, मैं जिम्मेदार। मेरे सास ससुर के बीपी हाई हो जाता है, उनके शुगर रहती है, उसकी जिम्मेवार मैं। मेरा घर हर समय बिखरा रहता है, उसकी जिम्मेदार मैं। मेरी नंदन मेरे घर आना बंद कर दे, उसकी जिम्मेदार मैं। मेरे हस्बैंड की क्या है, मेरे सारे रिश्तेदारों के साथ के क्लेश रहता है, उसकी जिम्मेदार मैं। अरे मैं तो बहुत ज्यादा जिम्मेदार हूँ, बहुत ज्यादा जिम्मेदार पर्सन हूँ।